ये फ्रिज के अंदर ना, ओह माय गॉड, ये तो कंप्लीट आइस हो गया मेरे। बहुत ज़्यादा आइस हो गया, इसका टेम्परेचर कम करना पड़ेगा। हाँ बहुत ज़्यादा आइस हो गया रे। इतना आइस हुआ मतलब इसका टेम्परेचर थोड़ा कम करेंगे। 4 के ऊपर है, थोड़ा इसको 3 के ऊपर करेंगे। इतना ज़्यादा टेम्परेचर रहेगा तो ये देख लीजिए बहुत ज़्यादा आइस हो चुका है दोस्तों। ये देख लीजिए, एक बार देख लो आप अच्छी तरीके से। इतना आपको नहीं है, टेम्परेचर कम रखा जाएगा फ्रिज का जो रहता है। अगर इतना आइस हुआ तो टेम्परेचर आपको कम, इसको बंद कर देता हूँ मैं। ये देख लीजिए, यहाँ से आपको पता चल जाएगा टेम्परेचर कम कर दिया। ये फ्रिज को देख लीजिए, इसका मैंने वीडियो डाल दिया है।